नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित श्रीवास्तव बालाजी सर्विसेज कानपुर से। तो दोस्तों आज हमारे पास एक ये एलजी का सेट आया हुआ था। तो इसमें प्रॉब्लम ये थी कि इसमें पिक्चर ओके था पर नो साउंड पे आया हुआ था। तो इसको मतलब ये हमारी इसकी जब हमने पूरा सेट खोला तो काफ़ी मतलब डस्ट इसमें जमा हुआ था। तो जब ये पूरा हमने वेरीफाई किया तो ये आईसी हमारी जो साउंड आईसी ये हमारी ओके थी, बिल्कुल रनिंग कंडीशन में थी और कोई प्रॉब्लम नहीं थी। फिर भी हमने ये आईसी को मतलब चेंज किया, फिर भी हमारा ऑडियो नहीं बना और हमने ये स्क्रैप बोर्ड से निकाल के ही डाला था। पर ना आईसी हीट हो रही थी और ना ही मतलब कोई वर्किंग थी, ना कुछ सेंस कर रही थी, ना ये हमारे जो कॉइल होते हैं इनमें जो हाफ वोल्टेज आता है साउंड का वो भी नहीं आ रहा था। और इसमें कोई दूसरा बोर्ड जल्दी से इंस्टॉल भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि साउंड बोर्ड अगर आप इंस्टॉल भी कर देंगे तो HDMI वगैरह में ऑडियो लाने में बड़ा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि इसमें आपका हेडफोन का ऑप्शन नहीं होता। ये हेडफोन का एक जैक लगा हुआ होता है, पर ये हमारा सिर्फ ओनली सर्विस के लिए होता है। तो हमने फिर इसकी डेटा शीट निकाली आईसी की, हमारे पास अवेलेबल है। तो हमने इसमें जब देखा तो हमारे यहाँ से साउंड के सारे सिग्नल आउट हो रहे थे। ये जो एरे लगे होते हैं इससे हमारे सारे सिग्नल आउट हो रहे थे और यहाँ भी हमारे सारे सिग्नल रिसीव हो रहे थे। पर इसमें एक फॉल्ट थी कि जो हमारा ये डाटा क्लॉक की ये ऊपर वाली रजिस्टर होती है, जो हमारे लेफ़्ट साइड में 2 लगी हुई हैं, तो इसमें हमारी ये वाली रजिस्टर से वोल्टेज हमारा ये डाटा क्लॉक आईसी को बैक 3.3 वोल्टेज जाता है। ये इसके अंदर आता है, यहाँ से ये 3.3 दोनों में इनपुट होता है और यहाँ से ये हाफ हाफ बन के हमारे इस रजिस्टर पे आता है। ये जो 2 पोल की रजिस्टर लगी हुई है इस पे हमारी आती है। तो दो इसमें 3.3 पूरी दोनों तरफ आ रही थी, इसमें 1 वोल्टेज आ रही थी। तो पहले तो हम लोगों ने ये वाला रजिस्टर ऊपर वाला ये चेंज किया, तो हमारा ये दोनों पोल पे इसमें हमारे में 3.3 आना स्टार्ट हो गई। फिर भी हमारा ऑडियो नहीं बना। तो फिर हम लोगों ने जब इसको पूरे बारीक से चेक किया तो इस बोर्ड में साउंड रिपेयर करने का सबसे आसान तरीका यही है कि आप लोग जितनी भी ये रजिस्टर लगी हुई हैं इनके मतलब आजू बाजू मतलब इस तरफ अगर इन आ रहा 3.3 इस तरफ नहीं आ रहा तो ये रजिस्टर गड़बड़ होगी। तो इधर हमने चेक किया तो हमारा सिर्फ एक रजिस्टर ये थी जिसमें 3.3 इस तरफ आ रहा था पर बीच में नहीं आ रहा था। तो हम लोगों ने ये चेंज कर दिया, 3.3 हमारा आना शुरू हो गया तो वो यहाँ तक भी आने लगा। फिर उसके बाद जब हम लोगों ने पूरा वेरीफाई किया फिर भी साउंड में आउटपुट हमारा नहीं आया। तो ये हमारी मेमोरी आईसी जो लगी हुई इससे ये ट्रैक निकल के ये इस रजिस्टर पे आ रही है। तो ये यहाँ पे 100 ओम की रजिस्टर लगती है, तो यही 3.3 इसकी म्यूट सिग्नल पे जाती है। तो जब हम लोगों ने इसको चिमटी से इस तरीके से शॉर्ट किया तो ये हमारा ऑडियो इसमें आउटपुट आ गया, 3 वोल्ट आ गया था। तो हम लोगों ने लास्ट में इस रजिस्टर को भी चेंज कर दिया। तो अब हमारा ऑडियो आउटपुट इसमें पूरा आ चुका है और ऑडियो भी हमारा बिल्कुल क्लियर चालू हो गया। तो ये देखिए हम आपको दिखा देते हैं, इसमें आवाज़ आने लगा है, हमारा ये चालू हो गया और ये पूरा मतलब सेट ओके है। अभी ये देखिए ऑडियो इसमें आ चुका है और दोनों ओरिजिनल ही ऑडियो इसका रिसीव हो गया।